लो गाइस, तो क्या आप भी चाहते हैं एक ऐसा जूस मिक्सर आप घर पर ही तैयार कर सकते हैं। आपको चाहिए एक बॉटल इस तरीके की और उसमें एक होल कर लीजिए और एक पाइप उसको थोड़ा सा काट के इसमें फिट कर लीजिए और एक चाहिए पेपर कप जो इस तरीके से आपको काट लेना है और इस तरीके से बॉटल को फिट करना है और यहाँ लगा देना है आपको गोंद। देख लीजिए और ये मिक्सर तैयार हो चुका है और हम डालते हैं इसमें जूस और ऊपर से लगा देते हैं ढक्कन। ये रेडी हो चुका है मिक्सर। तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा।